तो दोस्तों अगर आपके मोबाइल फ़ोन में भी आवाज़ नहीं आ रही है, आवाज़ बिल्कुल बहुत एकदम से कम हो चुकी है, तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करते हैं, या फिर आपके मोबाइल फ़ोन में पहले आवाज़ आती थी और अब नहीं आ रही है, तो इसका क्या सल्यूशन है आज इस वीडियो में आपको जानने के लिए मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो कंप्लीट देखना, जिससे आप भी अपने मोबाइल फ़ोन की आवाज़ को ठीक कर सकें। तो दोस्तों चलिए देखते हैं ये आवाज़ कैसे ठीक करी जाती है। तो चलिए, तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग को ऑन कर लेना है। तो जैसे ही सेटिंग को ऑन करोगे तो फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, तो फिर आपको इस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको सबसे ऊपर 3 ऑप्शन मिलेंगे, साउंड, वाइब्रेट और म्यूट। तो हो सकता है आपका ये मोबाइल फ़ोन म्यूट पर हो, तो आपकी आवाज़ जब भी आनी बंद हो जाएगी, या फिर वाइब्रेशन पर हो, जब भी आपके मोबाइल फ़ोन में आवाज़ नहीं आएगी। तो आपको इसको यहाँ पे सेट कर लेना है। तो जैसे आप इसको यहाँ पे सेट करते हैं, तो इसको सेट करने के बाद फिर आपको यहाँ पे दूसरी ट्रिक का यूज़ करना है। फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा वॉल्यूम, तो फिर आपको यहाँ पे अपनी वॉल्यूम को चेक कर लेना है, आपके मोबाइल फ़ोन में वॉल्यूम कितना ऑन है और कितना ऑफ है। तो आपको यहाँ पे इनको फुल कर लेना है। तो चलिए मैंने इन 4 वॉल्यूम को पूरा फुल कर लिया है। तो यहाँ पे फुल करने के बाद फिर आपको यहाँ पे थोड़ा सा बैक आ जाना है। तो फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा साउंड क्वालिटी एंड इफ़ेक्ट, तो फिर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो दोस्तों अगर आपके मोबाइल फ़ोन में डॉल्बी एटॉम है तो फिर आपको यहाँ पे इसको ऑन कर लेना है। तो वैसे मेरे मोबाइल फ़ोन में नहीं है, ये थोड़ा सा ज़्यादा रेंज के मोबाइल फ़ोन में आता है, जो कि थोड़ा सा महंगे होते हैं। तो चलिए आपको यहाँ पे करने के बाद फिर आपको पूरा बैक आ जाना है, और आपको एक बार अपने मोबाइल फ़ोन को यहाँ पे रीस्टार्ट कर लेना है। तो फिर आप जैसे ही रीस्टार्ट करोगे तो आपके मोबाइल फ़ोन में आवाज़ आने लग जाएगी। तो दोस्तों अगर आपके मोबाइल फ़ोन में आवाज़ आ जाए तो आपको इस वीडियो पे कमेंट और वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।